अगर आपसे गलती से शीशे का ग्लास टूटकर बिखर जाए तो आपको क्या करना चाहिए, मैं बताता हूँ। पर पहले एक तरफ है राक्षस और दूसरी तरफ आपके पापा, तो आप किसे पसंद करोगे? पापा को पसंद करने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ग्लास टूटने के बाद सबसे पहले आपको कमरे की सारी लाइटें बंद करनी है, फिर वहां एक टॉर्च रखनी है जिससे टॉर्च की रोशनी कांच के टुकड़ों पर पड़ेगी और छोटे से छोटा टुकड़ा चमकने लगेगा। फिर एक कच्चा आलू लेना और उसे बीच से आधा काटकर कांच के टुकड़ों पर रखें, जिससे नुकीले टुकड़े आलू के अंदर ढंस जाएंगे और आसानी से जमीन से साफ हो जाएंगे। इससे फर्श साफ हो जाएगा और आपको चलते हुए भी कोई कांच नहीं चुभेगा।